रेस्ट इन पीस टू दिस वीडियो भाई। अभी तो बेचारी 2 दिन की भी नहीं थी, यूट्यूब ने इसका गला घोट के इसको ख़त्म कर दिया। अगर तुम लोग इस वीडियो और मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो तुम लोग मुझे पैसे दे सकते हो। एनीवेज, दिस इज़ अबाउट द टाइम मेरी ऑलमोस्ट कार चल गई थी एंड दिस इज़ वाई। एक काली अंधेरी रात में मैंने अपने लैपटॉप को थोड़ा ज़ोर से अपने बैग में रख दिया होगा और उसकी वजह से उसका ये हाल हुआ। ये देखने के बाद तुम्हारा तो पता नहीं, मेरी कार बहुत ज़ोर से फट गई थी और मैंने अभी भी इसका इंश्योरेंस क्लेम नहीं किया है। कमेंट करके बताओ नीचे, शुड आई क्लेम द इंश्योरेंस एंड गेट बीटन बाय माय बाप? नीचे बताओ। तो अपने लैपटॉप को ये बड़ा सा घाव देके ऑलरेडी मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में था और अचानक से मेरे लैपटॉप का ट्रैक पैड या टच पैड चलना बंद हो गया। पहले मेरी थोड़ी फटी, पर फिर मुझे याद आया कि F10 से ट्रैक पैड बंद हो जाता है। सो या दैट्स इट फॉर टुडेस वीडियो। अगर तुम्हारा ट्रैक पैड बंद हो गया है तो F10 दबाओ। बाय। I'm thinking of you, girl, I'm thinking of we. I'm thinking of the times that we together in our fields. You cannot stop me, girl, I cannot chill. I'm working so hard, yeah, to run up a mill. I'm writing these songs, but girl, my heart's so still. Baby, I'm trying to work, but all my buckets filled. Girl, love is so dangerous, I think I'ma pray. And when I am done, all I do is replay. I'm thinking of times that you and me were okay. Girl, I'm